أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن مجید میں جو مدنی سورتوں کا یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے اس کے ہم چار جوڑے پڑھ چکے ہیں، تین جوڑے، سورہ حدید اور سورہ مجادلہ، پھر سورہ حشر اور سورہ ممتحنہ، پھر مرکزی جوڑا سورہ صف اور سورہ جمعہ. سورہ صف میں نے ایک بات کہی تھی کہ بعد میں جائزہ لے لیں گے، اگر تو ایمان حقیقی اور جہاد فی سبیل اللہ کا راستہ انسان اختیار کرے، وہ تجارت جو اللہ نے بتائی ہے، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، اس کا کیا حل ہے، کیا تجارت ہے، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ بأموالکم وأنفسکم، یہ اگر کرتے ہو تو عذاب علیم سے بھی چھٹکارا ہے، تمہارے گناہ بھی معاف کر دیے جائیں گے، جنتوں میں داخل کیے جاؤ گے، مساکنہ طیبتن فی جنات عدن دیے جاؤ گے، ایک خاص حد تک تمہارے ایمان اور عمل صالح کی جب ہم جانچ پرکھ کر لیں گے اور ثابت ہو گئے کہ تم نے حق ادا کر دیا تو دنیا میں نصرت بھی آئے گی، فتح بھی ملے گی، سب سے بڑی بات یہ کہ تم اللہ کے مددگار قرار پاؤ. نہیں کرتے ہو اور ایمان کے دعوے ہیں اور اللہ سے محبت کے اور رسول سے عشق کے، تو کبر مقتل عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ تعالیٰ کی بیزاری شدید ہوتی چلی جا رہی ہے تمہارے اس طرز عمل پر، اور آگ سے چھٹکارا پانے کا خیال تمہارا خود ساختہ خیال ہے، امید موہوم ہے. اس لیے کہ کلام جو ہے یہ محمل کلام نہیں ہے. هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، وہ تجارت تمہیں بتائی جائے جو عذاب علیم سے چھٹکارا دلا دے. وہ نہیں کرتے ہو اور چھٹکارا ہو گیا تو پھر یہ کلام غلط ثابت ہو گیا، پھر یہ کلام موغل ہے، بے معنی ہے. کرتے ہو تو سب کچھ ہے، اس کو کہتے ہیں ہماری فیزیولوجی میں آل اور نن لا، وہ چیز ہوگی تو پوری ہوگی، نہیں ہوگی تو زیرو ہو جائے گی، پرسنٹیج نہیں ہے بیچ میں. مسل کے بارے میں یہ والنٹری مسل جو ہوتے ہیں ان کی کنٹریکشن جو ہوتی ہے، آل اور نن، اگر تو سٹیمولس پورا مل جائے گا تو پوری کنٹریکشن ہوگی، اور اگر وہ سٹیمولس جو ہے کم ہے تو بالکل نہیں ہلے گا وہ، یہ نہیں کہ وہ درمیان میں، آل اور نن لا. اچھا، اس کے لیے جو آدمی چاہیے کیسے ٹرین کرنا، کیسے تیار کرنا، وہ سورج جمعہ. اب یہ جو دوسرا، بلکہ کہنا چاہیے کہ جو چوتھا جوڑا آ رہا ہے، اس میں ایک تو ترتیب آپ اب الٹی دیکھ رہے ہیں، پہلے آ رہی ہے وہ سورج جس میں کہ تسبیح کا ذکر نہیں ہے، بعد میں آئے گی سورج تغابن جس میں تسبیح کا ذکر ہے. دوسری بات یہ کہ یہاں نفاق کا تذکرہ ہے اور سورج تغابن میں ایمان حقیقی پر جامع ترین سورت ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ وہ مباحث، اب نفاق کی جو بحثیں آئی ہیں سورہ نساء اور سورہ توبہ کا تو اکثر حصہ اس پر مشتمل ہے، اور بھی تقریباً تمام مدنی صورتوں کے اندر وہ ذکر موجود ہے، کہیں ذرا ڈھکا چھپا ہے جیسے سورہ بقرہ میں، کہیں کھلم کھلا ہے اعلانیہ ہے. اسی طریقے سے ایمان کی بحثیں تو پوری مکی قرآن میں پھیلی ہوئی ہیں، اور اس کے بلکہ اور خلاصے نکال نکال کر بہترین جو ہے مدنی قرآن میں بھی رکھ دیے گئے ہیں، آیات الآیات ہے، آیات الکرسی ہے. لیکن ایک خلاصہ، 11 آیتوں پر مشتمل نفاق کی حقیقت پر یہ سورہ منافقون، یہ منفی ہے، مثبت شے کہ ہے ایمان. 18 آیتوں پر مشتمل جامع ترین سورت قرآن حکیم کی ایمان کے موضوع پر سورہ تغابن. نفاق کے بارے میں چند باتیں سمجھ لیجئے جو اگرچہ پہلی بحث میں بہت آ چکی ہیں، لیکن آج پھر میں بتا دینا چاہتا ہوں. نفاق کی دو قسمیں، ایک وہ شخص جو شعوری طور پر دھوکہ دینے کے لیے ایمان لایا، وہ شروع ہی سے منافق ہے، ایک دن بھی اسے ایمان کی لذت نصیب ہوئی نہیں. سورہ آل عمران میں اس کی مثال موجود ہے، سازش کی، صبح کو ایمان لاؤ شام کو مرتد ہو جانا، تاکہ یہ اسلام کی جو ساکھ بن گئی ہے
गुडविल बन गई है, ये खत्म हो जाए। तो जाहिर बात है जैसे कि फरमाया गया सूरह मायदा में, वक़द दखलू बिल कुफ्र वहुम कद खरजू भी, वो कुफ्र के साथ ही दाखिल हुए थे और कुफ्र के साथ ही निकल गए, उन पर एक लम्हा भी ईमान हकीकी का आया ही नहीं। ये बहुत कम लोग थे इस किस्म के मुनाफिक, असल मुनाफिक जो वो कौन था। दावत आई, दावत ने कबूल, दिल ने कबूल किया, बात ठीक है, सही बात है, चलो पेशकदमी करो, लेकिन थे कम हिम्मतें, बुजदिल, थुड़ दिले। अब जाहिर बात है ये दावत थी इनकलाबी दावत, इनकलाबी दावत में तसादुम के मराहिल आते हैं और वहां जो है तकलीफें, आजमाइशें, मुसीबतें, इसार माल, बजले नफ्स, यहां तक के वो मरहला भी आ सकता है कि नकद जान हथेली पर रखो और मैदान में आ जाओ। अब जो जरा कमजोर लोग थे उनकी टांगें जरा हिलनी शुरू हुई, कप कपी। पहला मरहला ये हुआ उनमें कि उन्होंने अपने कसूर को मानना, हमसे खता हो गई, गलती हुई। ये सूरह तौबा में पढ़ चुके हैं, खलतु अमलन सालिहन व आखरा सैया। अब ये है कि किसी अच्छे काम भी कर रहे हैं, किसी को बुरा काम भी कर दिया, कभी कोई लबैक भी कह दिया, कभी कहीं खिसक गए, लेकिन अपनी गलती मान ली कि हुजूर हमसे गलती हुई, हम कोई झूठा बहाना नहीं बनाते, आप जो सजा चाहें दे लें, हम हाजिर। इस दर्जे को कहेंगे ज़ौफ़े ईमान, या निफाक नहीं है, ज़ौफ़े ईमान। अगला दर्जा आता है जब आदमी की जो झूठी इज्जत नफ्स है, अख़ज़तुल इज्जत बिल इस्म, वो झूठी इज्जत नफ्स उसे कहती कब तक मानोगे अपनी खताएं, तो झूठा बहाना कर दिया करो, ये था मसला, वो था मसला, यूं था, ऐसा था, खुदा की कसम, नहीं, वो तीसरा मरला है। झूठा बहाना जहां शुरू किया निफाक शुरू हो गया, लिहाजा मुनाफिकीन के जमीन में हमेशा किज्ब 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 इसको लिख देखें। अगला मरला आया, उन्होंने धोखा दे, ये तो अब हम जो बहाना बनाते तो लोग मुस्कुराते हैं, कुछ वो समझते हैं कि झूठा बहाना बना रहा, लिहाजा कसमें खाकर मुअक्कद किया अपनी कसमों से। ये सेकंड स्टेज में टीवी आ गई, निफाक की टीवी इन सेकंड स्टेज, झूठा बहाना फर्स्ट स्टेज, झूठी कसम सेकंड स्टेज। एक अरसा आता है जिसके बाद इस पर भी एतमाद लोगों का उठ जाता है, तो अब उनके अंदर एक शरीर किस्म का रिएक्शन पैदा होता है, ईमान और अहले ईमान की दुश्मनी पैदा हो जाती है, और ये दुश्मनी सबसे ज्यादा टारगेट करती है कायद को, इसने हमारे लिए सारी मुसीबत खड़ी कर दी। हम आराम से अपने मदीने में आबाद थे, रह रहे थे, ये आ गया, इसने आकर ये सारा जो है मामला हमारे लिए, भाई को भाई से जुदा कर दिया, खानदानों में रिफ्त पैदा कर दी, अब हमारी दोस्तियां थी इनसे, इनसे औस और खज़रज की दोस्तियां थी इन तमाम यहूदी कबाइल से, हमारे वो सारे हलीफी ताल्लुकात टूट गए, तो वो सारी दुश्मनी जो है अब ये अदावत बन जाती है अहले ईमान की, और खासतौर पर अहले ईमान के कायद जो उस वक्त कौन थे, मोहम्मद रसूलुल्लाह। दिस इज द थर्ड स्टेज, ये टीवी की वो थर्ड स्टेज है जो पहले कभी हो जाती थी तो अब समझते थे कि अब ये लाइलाज है। ये है निफाक की असल हकीकत। इसीलिए इस वक्त जो लोग किसी तहरीकी तसव्वुर से आशना ही नहीं, इनकलाबी तसव्वुर दीन उनके सामने आया ही नहीं, वो मुनाफिक नहीं हो सकता, वो ज़ईफ़ुल ईमान आदमी है। लेकिन जो शख्स एक मरतबा किसी तहरीक को, इनकलाबी तहरीक को कबूल करके आगे आ जाए, अब वो मुनाफिक हो जाएगा अगर वो सीख नहीं चलता है। ये बात मेरी जो है आज पल्ले बांध लीजिए। आम इस वक्त मुसलमान मुनाफिक नहीं, उन्हें पता ही नहीं कि दीन का तस्वूर यह है, दीन का ये मतलब है, मौलवियों ने समझाया ही नहीं, दीन का नाम है नमाज, रोजा और लैलतुल कद्र मिल गई तो बेड़ा पार, सारी जिंदगी के सारे गुनाह माफ, उन्हें तो ये तस्वूर दिए गए, हज कराए तो पाक होके आ गए, उमरा किया तो पाक होके आ गए, बाकी यह कि तुम जिस तरह चाहो कमाओ, हमारे नजराने आने चाहिए, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, वो पीर हो या उलमा हो, लिहाजा वो बेचारे वो मुनाफिक मुनाफिक नहीं है, वो ज़ईफ़ुल ईमान है, जो भी है वो अल्लाह ताला जो मामला उनसे करे। जो शख्स किसी हकीकी इंकलाबी इस्लामी तहरीक से मुतालिक हो जाए, उसको हक समझकर, फिर अगर वो पीछे हट रहा है इसलिए कि कायद में उसे कोई चीज ऐसी नजर आई कि ये तो गलत कार इंसान है, धोखेबाज इंसान है, ठीक है, पीछे हट जाना चाहिए। अगर यह तरीकेकार जो इसने बताया था ये इससे मुनहरिफ हो गया है, पीछे हट जाना चाहिए। जो इसने तरीकेकार बताया था उस वक्त हमें मालूम हुआ था ठीक है, लेकिन अब हम समझते हैं कि ठीक नहीं है, पीछे हट जाना चाहिए, यह सब ठीक, इसमें निफाक नहीं होगा। लेकिन महज
इसलिए कि अब मुशक्कत करनी पड़ रही है, मेहनत करनी पड़ रही है, अपने कैरियर पर आंच आ रही है, अपने लिए जो है और जिंदगी की लज्जतें जो है उनमें हमारा घाटा पड़ रहा है, जाइए कि कभी अमीर ने डांट दिया है। ये तो होता है जमातों के अंदर, होता है, जजर भी होती है, तौबीस भी होती है। हुजूर ने यहां तक भी कहा कि मेरा जी चाहता है कि जो लोग नहीं आते फजर की नमाज में, मैं किसी और को यहां पर इमाम बनाकर खड़ा कर दूं और जाकर उनके घरों को आग लगा दूं। यह भी तो कहा है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बहरहाल इस वजह से अगर कोई पीछे हटा तो वो इस प्रोसेस में आ जाएगा, इसको अच्छी तरह समझ लेना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअल मुनाफिकून क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह। ए नबी, जब आपके पास आते हैं मुनाफिक और वो कहते हैं कि हम गवाही देते हैं, हम कहते हैं, हम इकरार कर रहे हैं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। वल्लाहु यालमु इन्नका लरसूलु, अल्लाह जानता है कि आप उसके रसूल हैं, अल्लाह से बढ़कर और कौन जानता है कि आप अल्लाह के रसूल हैं। लेकिन वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून, अल्लाह गवाही देता है कि ये मुनाफिक झूठे हैं। ये दिल से बात नहीं कह रहे। इत्तखज़ू अयमानहुम जुन्नतन, पहली स्टेज काज़िबून के हवाले से ये झूठे हैं, निफाक की पहली स्टेज। फिर उन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बना लिया, इत्तखज़ू अयमानहुम जुन्नतन फसद्दू अन सबीलिल्लाह, इन्होंने अपनी कस्मों को ढाल बनाकर और अल्लाह के रास्ते से रुक गए। खुदा की कसम यह मसला था, मैं इसलिए नहीं जा सका, मेरी बीवी बीमार थी, कोई देखने भालने वाला नहीं था। इन्नहुम सा मा कानू यअमलून, ये बहुत ही बुरा काम है जो कर रहे हैं। ज़ालिक बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफरू, ये वो लोग हैं जो ईमान लाकर काफिर हुए हैं, ये वो लोग नहीं है जो धोखे ही से ईमान में दाखिल हुए थे। थोड़ी सी पूंजी इन्हें मिली थी ईमान की, आए थे, उस पर बदनीयत नहीं थे, उनकी फितरत ने अपील किया था इस दावत ने। लेकिन अब जो पांव उनके हिले हैं, वो उन्हें क्या पता था कि ये शहादत गए उल्फत में कदम रखना है, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, ये तो उन्हें मालूम नहीं था। ये तो मालूम नहीं था, वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जुअ वनक्स मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात वबशरिस साबिरीन। वो तो बन गए थे मुसलमान जैसे ही आए हुजूर, पूरे औसर खजरत के कायदीन ईमान ला चुके थे, सारा कबीला ले आया, ठीक हो गया। उन्हें क्या पता था क्या कुछ आ रहा है इसके पीछे। ये ईमान जो है ये तो यूं समझिए कि टिप ऑफ द आइसबर्ग है, इसके नीचे जो असर आया है बर्फ तक होता तो वो फिर उनके पांव है। उसमें भी जब तक इकरार हो अपने तकसीर का तो वो जो फिर ईमान कहलाएगा, निफाक नहीं। खुद मिन अमवालिहिम सदकतन तुतहिरुहुम वतुज़क्कीहिम बिहा, ऐसे लोगों का इलाज भी सूरह तौबा में आ चुका है। लेकिन झूठ बहाना पहली मंजिल, झूठी कसम दूसरी मंजिल, और फिर अदावत आगे आएगी चलकर इसी सूरत में। ज़ालिक बिअन्नहुम आमनू सुम्मा कफरू, इसलिए कि ईमान लाए फिर कुफर किया। फतौबे आला कुलूबिहिम, अब अल्लाह ने इनके दिलों पर मोहर कर दिए। बहुम ला यफ़क़हून, अब ये तफक्कुह हकीकी तफक्कुह से खाली हो चुके। वइज़ा रअयतहुम तुजिबुका अजसामुहुम, जब ए नबी आप उन्हें देखते हो कि जिस्म आपको बड़े अच्छे लगते हैं, बड़े तनोतोश वाले, वही यकूलू तस्बा लिक़ौलिहिम, जब वो आपसे बात करते हैं तो आप बड़े गौर से सुनते हैं। चौधरी लोग जो हुए, सरमाएदार भी हुए, चौधरी भी हुए, तो उनकी हैसियत है, तो आप तवज्जो से सुनते हैं उनकी बात। कान नहुम खुशबुम मुसन्नदा, ए नबी ये तो उन सूखी लकड़ियों के मानिंद हैं जो अपने बल पर नहीं खड़ी हुआ करती, उन्हें तेल लगाकर खड़ा किया जाता है। या सबूर कुल्ला सेहतिन अलैहिम, अंदर से इतने बोधे हैं कि जरा सी आहट होती है तो इनकी जान पर बन जाती है। वो समझते हैं कि फिर आई थी मुसीबत, कहीं और से फिर शायद कोई हमले की खबर आ रही है और फिर कोई जंग होगी, फिर कहेंगे निकलो अल्लाह के राम। या सबूर कुल्ला सेहतिन अलैहिम, अपने ऊपर ही समझते हैं हर आहट को। हुमुल अदुव, ये तीसरी स्टेज है, ये अब असल दुश्मन ये है। बाहर का दुश्मन जो आ रहा है अबू जहल लश्कर लेकर या अबू सुफियान लश्कर लेकर, वो इतना खतरनाक नहीं जितने के लिए है, ये मारे आस्तीन है, ये अंदर से डंक मारने वाला। हुमुल अदुव, असल दुश्मन ये है। फहज़रहुम, इनसे बचकर रहो, चौकस रहो, चौकन्ने रहो, चाहे माफ करते रहो, ये बात दूसरी है। हजरत मसीह का कौल आपको सुना चुका हूं कि फाख्ता के मानिंद बेजरर, लेकिन सांप के मानिंद होशियार रहो। सांप चौकन्ना कितना होता, लेकिन सांप जरर भी पहुंचा देता। तुम चौकन्ने तो वैसे रहो जैसे सांप होता है, बेजरर ऐसे रहो जैसे कि फाख्ता होती है। हुजूर की यही शान थी, जिसने आगे झूठी कदम गाई जुदा ठीक है भाई जाओ, ठीक है मरूवत शराफत, जिस पर कि फिर अल्लाह की तरफ से गिरफ्त भी आ गई। अफल्लाहु अंका लिमा अज़नता लहुम, अल्लाह माफ करे आपको, अल्लाह ने आपको माफ कर दिया, क्यों आपने उनको इजाजत दे दी।
वैदाकी लहू ताल और कातलहुमुल्लाह अन्ना युफकून, अल्लाह इनको कत्ल करे, गर्दन मारे अल्लाह इनकी, कहां से ये फिराए जा रहे हैं। यानी किस्मत की खूबी देखिए, टूटी कहां कमन, दो चार हाथ जबकि लबे बाम रह गया। मोहम्मद का जमाना नसीब हुआ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी दावत पर लब्बैक कहना नसीब हो गया, ये नसीब अल्लाह अकबर लौट देखी जाए। लेकिन कहां से ये वापस फिरे, किस जगह कमन टूटी है। वैदा अकील लहू ताला या सफर नकुम रसूल अल्लाह, जब इनसे कहा जाता आओ भाई गलती मान लो, मान लो अपनी, तो अल्लाह के रसूल तुम्हारे लिए इस्तिगफार करेंगे, तो रसूल की दुश्मनी तो उनकी दिल में बनी हुई है, कैसे आए। जब कहा जाता आओ तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल इस्तिगफार करेंगे अल्लाह से, लव्वा रुसहुम, वो अपने सरों को मटका, जी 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 आएंगे आएंगे, ठीक है मैं बाद में आऊंगा, वराए तहुम यसुद्दून वहुम मुस्तकबिरून, और आप देखते हैं उन्हें कि वो रुक जाते हैं आते नहीं, तकब्बुर है, मुस्तकबिरून। अब नबी के सामने जाके रोज रोज अपनी खताओं को हम इतराफ करते रहे, हमारी भी कोई इज्जत नफ्स है, ये क्या है, जिस वक्त चाह हमें डांट दिया, आखिर ये इज्जत नफ्स है हमारी भी। सवाउन अलैहिम अस्तगफर लहुम अम लम तस्तगफर लहुम, बराबर है इनके लिए नबी, चाहे आप इनको माफ फरमाएं, आप इस्तगफार करें चाहे ना करें, लन यग़फिरल्लाहु लहुम, अल्लाह इनको हरगिज़ माफ नहीं करेगा। इससे अगली स्टेज में यह आयत आ चुकी है सूरह तौबा में, इस्तगफर लहुम औ ला तस्तगफर लहुम इन तस्तगफर लहुम सबईन मरतन फलन यग़फिरल्लाहु लहुम। अब ऐ नबी इनके लिए तो चाहे आप इस्तिगफार करें चाहे न करें, आप 70 मरतबा भी इस्तिगफार करेंगे तब भी अल्लाह इनको माफ नहीं करेंगे। और हुजूर की मुरब्बत देखिए, हुजूर फरमाते हैं कि अगर मुझे यह मालूम होता कि 70 से ज्यादा मरतबा इस्तिगफार करने से इनकी निजात हो जाएगी तो मैं 70 से ज्यादा मरतबा इस्तिगफार करता। लेकिन यहां 70 मुराद नहीं है, 70 से मुराद जितनी चाहे आप इस्तिगफार कर लें। हुमुल लज़ीना, अब यह अदावत का जो है उनका जो नक्शा है, ये वाकयात पेश किए जा रहे हैं। एक गज़वे से वापसी पर दो मुसलमानों की भी लड़ाई हो गई, एक महाजिर थे और एक थे अंसारी। अब वो पानी भरने पर कहीं, बल्कि उनकी भी नहीं, उनके खादिमों की लड़ाई हो गई थी। इसको वहां मुनाफिकों ने उछाल दिया, महाजरीन और अंसार का झगड़ा बना दिया, और कहा उस वक्त आके अब्दुल्ला इब्ने उबई ने, तो देखो तुमने असल में है मदीने वालों, यसरत वालों, तुम्हारी मिसाल तो वही है जो कहते हैं कि समिन कलबत या कोलो, अपने कुत्ते को खिला पिला के मोटा करो कि कभी तुम्हें ही काटेगा। तुमने इनको जगह दी, पना दी, खिलाया पिलाया, अब ये तुम्हारे सर्व आ रहे हैं, गरीबानों को आ रहे हैं। खुदा की कसम अगर हम मदीने पहुंच गए तो इन जलीलों को वहां से निकाल बाहर करेंगे हम। इनकी ये जरूरत, महाजिर का खादिम लड़े एक अंसारी के खादिम, हमने पना दी, अपने टुकड़े खिलाए इनको, अपनी जगह दी, और आज ये हमारे सरों को आ रहे हैं, हमारे मुंह को आ रहे हैं। ये बकवास उसने की। वहां मौजूद थे एक नौजवान ज़ैद इब्न अरकम, उन्होंने जाके हुजूर को बता दिया। हुजूर ने बुलाया, नहीं जी झूठ पता हूं मैंने नहीं कहा, ये छोकरे ने पता नहीं कहां से सुन लिया, ये छोकरा क्या है ये, और आप इसकी बात मान रहे मेरे मामले में। खामोश रहे हुजूर। फिर ये आया था उतर गई, जिसने छोकरे को सही साबित किया कि कहा इन्होंने। हुजूर ने फरमाया कि लड़के के कान ने गलत नहीं सुना था। लेकिन एक बात नोट कर लीजिए, इन मामलात में भी हुजूर कोई इकदाम नहीं कर सके अब्दुल्लाह इब्न उबई के खिलाफ, ये नोट करने की बात है। ये जो लोग समझते हैं कि मुकम्मल स्टेट कायम हो चुकी थी मदीने में, फौरन हुजूर के जाते ही बड़ी हिमाकत के अंदर मुब्तला, ये जरूर है कि हुजूर को वहां एक हैसियत हासिल हो गई। लेकिन जो तसव्वुर हमारा है इस जमाने में, स्टेट रियासत, रियासत में कभी यह हो सकता है कि फौज में से 1000 में से 300 भाग जाए, उनसे कोई बात पूछ भी ना हो बाद में, इज इट पॉसिबल? आज की जदीद रियासत में कहीं यह मुमकिन है कि आप कहीं और अदालत, किसी और अदालत में अपना मुकदमा ले जाए? मोहम्मद की अदालत में नहीं जाना चाहिए, हमें तो यहूदियों की अदालत में जाना है। मुनाफिकीन ये करते थे, कोई पकड़ नहीं थी। पकड़ कब शुरू हुई है? फतेह मक्का के बाद। अब यह इसकी खुशकिस्मती थी अब्दुल्ला इब्न उबई के, उससे पहले यह वासिल जहन्नम हो गया खुद ही, वरना यह कि फतेह मक्का के बाद रियासत कायम हुई है। यही वजह कि उसके बाद फिर जब जंग का ऐलान हुआ है तो जो नहीं गए उनसे बातपुरस हुई है, हिसाब किताब हुआ, उससे पहले नहीं। तो असल मिस्टेक जो है अब्दुल्लाह इब्न उबई का, यहां पर भी खामोश। एक मौके पर जबकि तोहमत का मामला चल रहा था तो एक दफा हुजूर की ज़बान मुबारक से ऐसे अल्फाज भी निकल गए, दुखा दिल,
कि क्या कोई शख्स नहीं है कि जो मुझे इस ईजा रसान शख्स जो ईजा पहुंचा रहा है उसकी ईजा से बचा सके। इंडिया जाहिर था साफ कि क्या कोई शख्स इसको कत्ल नहीं कर सकता। अब वाकयात मुख्तलिफ आते हैं, एक वाक्य में तो यहां तक आता है कि साहब इब्ने माज मौजूद थे, उन्होंने कहा कि गुलाब मुझे हुक्म दीजिए मैं कभी करता हूं उसको। साद इब्ने अबादा थे, वो खजरज में से थे, वो फर्ज तुम ये इसलिए कह रहे हो कि वो खजरज का आदमी। तो मालूम यह हुआ कि वो जो कबायली असबियतें थी किसी न किसी दर्जे में अभी मौजूद थी, एक दिन में साफ नहीं होती ये चीजें। फिर हजरत साद इब्ने अबादा कहते हैं हुजूर से, हुजूर इस शख्स के मामले में नरमी कीजिए, असल में इस शख्स को हम बादशाह बनाने का फैसला कर चुके थे, इसके लिए हम ताज तैयार कर चुके थे, आप आए तो इसके सारे ख्वाब जो है वो बिखर गए। उसका एक तर्ज अमल है लेकिन यह कि उसका असर है हमारे कबीले में, हिकमत और मसलहत का तकाजा यह है उसके खिलाफ इकदाम न किया जाए। ये बात समझ, अभी रियासत उस दर्जे की नहीं थी कि इन तमाम चीजों को बिल्कुल उन मसलहतों को बिल्कुल नजरअंदाज करते हुए जो कदम चाहे उठा दें। नहीं, अब कितना बड़ा कुफर उनका चला आ रहा है यहां पर। हुमुल्लज़ीन यकूलून ला तुन्फिकू अला मन इंदा रसूलिल्लाह हत्ता यन्फज़ू, यही है वो लोग जो कहते हैं कि मत खर्च करो इन पर जो अल्लाह के रसूल के गिर्द जमा हो गए हैं, देखना इन बस्तियों को तुम के वीरां हो गई, ये सब भाग जाएंगे अगर तुम इनके ऊपर खर्च ना करो। हत्ता यन्फज़ू, यहां तक कि वो मुंतशिर हो जाए। वलिल्लाह खज़ाइनु समावाति वल अर्ज़, हालांकि असल खजाने कायनात के आसमान और जमीन के अल्लाह के अख्तियार में है। वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यफ़क़हून, लेकिन जाहिर बात है कि मुनाफिकीन इसका फहम नहीं रखते। यकूलून लई रजाना इलल मदीना के लई खुरजनल अअज़्ज़ु मिनहा अज़ल, और वो कहते हैं अगर हम मदीने लौट गए, अब क्योंकि फौज वापस आ रही थी एक जंग से, अब जब मदीने पहुंच जाएंगे तो लाजमन जो इज्जत वाले हैं निकाल बाहर करेंगे इन दलीलों को, और दलील से मतलब कमजोर, दलील का मतलब जो है वो हमारी जबान में जो होता है कमीना वो नहीं है, इनको हम निकाल बाहर करेंगे। वलिल्लाहिल इज्जत वल रसूल ही वली मोमिनीन, अल्लाह की इज्जत तो अल्लाह की है और अहले ईमान की है, अल्लाह के रसूल की है और अहले ईमान की है। वलाकिनल मुनाफिकीन ला यालमून, लेकिन ये मुनाफिक जानते नहीं। लेकिन हुआ ये कि जब ये कॉल पहुंचा है, अब्दुल्लाह इब्न उबै के बेटे का नाम भी अब्दुल्लाह है, वो बड़े मुखलिस नौजवान, खालिस, सादिकुल कौल, सादिकुल ईमान, उन्हें मालूम है मेरे बाप ने यह कहा है, तो मदीने में दरवाजे में खड़े हो गए तो नंगी तलवार लेकर अपने बाप से कहा है कि जब तक तुम ये नहीं मानोगे कि तुम जलील हो, इज्जत है अल्लाह के लिए और उसके रसूल के लिए और अहले ईमान के लिए, उस वक्त तक मदीने में घुसने नहीं दूंगा। फरियाद भी की, हुजूर से भी कहा, लेकिन फिर कहना पड़ा उसको कि हां अल्लाह उसका रसूल और अहले ईमान इज्जत वाले हैं, हम जलील हैं, तब दाखिल होंगे। ये आठ आयात हैं हकीकत ईमान, उसकी असल बीमारी, उसकी स्टेजेस, प्रोग्नोसिस कि कहां तक ये ले जा सकती है बीमारी कि रसूल का इस्तिग़फ़ार भी मुफीद न रहे, और थर्ड स्टेज दुश्मनी पैदा हो जाए। अब अगली तीन आयात जो दूसरे रुकू की है उसमें इसका इलाज है। इलाज जो है प्रिवेंटिव होता है क्यूरेटिव। प्रिवेंटिव ये है कि इस वर्ष की छूत न लगे, टीका लगाओ, स्मॉल पॉक्स का टीका लगा दो, छूत नहीं लगेगी। एक यह कि अगर हो ही जाए तो फिर यह कि उसका इलाज है। प्रिवेंटिव क्या है, या अय्युहल लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, अहले ईमान तुम्हें गाफिल न करने पाए तुम्हारे अमवाल और तुम्हारी औलाद अल्लाह की याद से। वमन यफ़अलज़ालिक फ़औलाइक हुमुल ख़ासिरून, और जो कुछ ये करेंगे तो वही खसारे में रहेंगे। अब जिक्र से मुराद सिर्फ वो जिक्र ना समझिए, तस्बीह, अल्लाह याद रहे, अपना फर्ज याद रहे, आदमी चाको चौबंद रहे, अपने फर्ज की अदायगी के लिए कमर बस्ता रहे, सब जिक्र दे। जिहाद से गाफिल न कर दे तुम्हारे माल और औलाद, उनमें इतना इन्हमाक हो जाए कि वक्त ही नहीं, मैं क्या करूंगी, वक्त ही नहीं, वक्त कहां से आएगा। आपने माबूद बना रखा है अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को, स्टेटस को, स्टेटस सिंबल माबूद है, अब उसी को पूज रहे हैं आप सुबह से शाम, और रात के औकात में भी सोच विचार उसी की है, तब कहीं जाकर वो सिंबल जो है कायम रहता है, तो कैसे होगा। इसका क्यूरेटिव ट्रीटमेंट वो क्या है, देखिए निफाक अलिफ उसमें डाल दीजिए, इन्फाक ये उसका इलाज है। इन्फाक खर्च करो, खर्च करो। निफाक का असल सबब क्या है, दुनिया की मोहब्बत। दुनिया का मोहब्बत का सबसे बड़ा मजहर क्या है, माल की मोहब्बत, और इलाज बिल मिस्र ये होगा, माल निकालो निकालो, ये है इसकी असल इलाज।
जैसे सूरह हदीद में हमने पढ़ा था कि जमीन के अंदर हल चलाना पड़ेगा। हल क्या है? इन المصدقين والمصدقات واقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم اجر كريم والذين امنوا بالله ورسله اولئك هم الصادقون। ये दम निकाल तो दिल से, फिर ईमान का बीज पड़ेगा तो लहलाएगी खेती, फिर सिद्दीकियत की तरफ जाओ चाहे शहादत की तरफ, ये तुम्हारी उस्ताद तबाह है। वानसकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुम मौत, और खर्च कर दो उसमें से जो कुछ हमने तुम्हें दिया है इससे पहले पहले कि तुम्हें से किसी की मौत का वक्त आए। फ़यक़ूल, फिर वो उस वक्त कहे रब्बे लौला अख़्तनी इला अजलिन क़रीब, परवरदिगार इसे जरा उस देर के लिए मुअख़्खर कर दे। फ़सद्दक़ा वअकुम मिन सालिहीन, तो मैं बड़ी तस्दीक करूंगा और खैरात सदक़ात सारा कुछ दे दूंगा और मैं बिल्कुल सालिहीन में से हो जाऊंगा। वलन युअख्खिर अल्लाह नफ्सन इज़ा जाअ अजलुहा, जब किसी जान का वक्त आ जाएगा वक्त मुअय्यद, फिर अल्लाह उसे किसी सूरत मुअख्खर नहीं करेगा। कौमों की अजल तो फिर भी मुअख्खर हुई है, कौम यूनुस की हो गई है, लेकिन यह कि इंफरादी अजल कभी मुअख्खर नहीं होती। वल्लाहु खबीरुम बिमा तअमलून, और जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उसे बाखबर है। अब यह तो था मनफी निफाक, मुस्बत है ईमान। ईमान के सिलसिले में जो बातें सूरह हदीद में आई थी, अब ये पूरी सूरत, वहां जो आया था किताल और जिहाद और हदीद, ये सारी चीजें आई थी ना, अंजलनल हदीद और अंबिया के बेसत का मकसद, वो सारा मजमू सूरह सफ में आ चुका है। उसके लिए कैसे इंसान आएंगे, वो सूरह जुमा में आ चुका है। सूरह हदीद में भी आया था हुवल लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही आयातिन बय्यिनातिन लियुख़रिजकुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर, वही है अल्लाह जो नाज़िल कर रहा है अपने बंदे पर आयात बय्यिनात, ताकि वो निकाले तुम्हें अंधेरों से रोशनी की तरफ। लेकिन सूरह तगाबुन में ईमान मबाहिस हुई, जामे तरीन सूरत है। मैं हैरान हूं, मैं चाहता था कि एक एक घंटे में तीन तीन सूरतें हूं, दो दो भी नहीं हो पा रही हैं। लेकिन एक बात यह है कि सूरह हदीद के बाद नंबर दो मैं समझता हूं कि यह सूरह मुबारक भी अल्लाह ने मुझे अता की। इसके असरार और रमूस, इसका नज़्म इस कदर वाज़ अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से है, आप भी नोट कर लीजिए। इसमें सिर्फ इशारात हो सकते हैं, दो रुकू हैं, दस आयतें और आठ आयतें। पहले रुकू की दस आयतों में, सात आयतों में नरेशन है ईमान की, ईमान ये है ये है ये है ये है, और तीन आयतों में बड़ी जोरदार दावत है, बस लाओ ईमान, मानो इन बातों को। दूसरे रुकू की आठ आयतों में से पहले तीन में ईमान के सबरात बयान हुए, पहले पांच में। ईमान हकीकी अगर है तो इसका यह सबरा है, ये सबरा है, ये सबरा है। इस दरख्त में अगर आम का दरख्त सेहतमंद है तो आम लगते हैं कि नहीं, तो ईमान का दरख्त सेहतमंद है अगर, तो इसमें कोई समरात लगेंगे, कोई फल लगेंगे कि नहीं, या ठुंडी है, तो वो दरख्त वो फल कौन से हैं? कुछ दाखिली फल हैं जो इंसान के अंदर खिलते हैं फूल, कुछ बाहर हैं जो जाहिर होते हैं, और फिर आखिर में तीन आयतों में जोरदार दावत है इन तकाजों को पूरा करो। बारक अल्लाह ली वलकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी वइयाकुम बिल आयात वज़्ज़िकरिल हकीम।